तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे बर्ड्स का हाउस क्रिएट कर सकते हैं, उसको दिखाने वाला हूं मैं आप लोगों को। तो वीडियो को देखिए पूरा कि कैसे बनाना है, फिर मिलते हैं आखिर में। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। बाय बाय।